सुमेरु पर्वत में उगाया है सूरज। सुनो रे, स्वर्णिम लालिमा बिखेर रहा है सूरज। सुनो रे, पंछियों के परों में नई आशाएं भी लेकर आया है सूरज। सुनो रे, बर्फीली पहाड़ियों में उड़ने लगा है मोनाल। सुनो रे, हरे भरे जंगलों में खिलने लगा है कोयराल। सुनो रे, बुग्यालों में चरने लगी है कस्तूरी। सुनो रे, वीर भड़ चल पड़े हैं, साथ में बजने लगी है रणसिंगा तूरी। जम्बू द्वीप में भारत खंड, भारत खंड में उत्तराखंड, उत्तराखंड में थे गणदेश गढ़वाल। गणदेश गढ़वाल में थे 152 गढ़। इन गढ़ों में रहते थे बड़े बड़े सरदार भड़। इन भड़ों में एक भड़ था बीरू माकू बीर, पैगू माकू पैग, अरे जानू माकू जान, मलेथा को माधो सिंहा भड़ा। धरती माता तुम्हारा और ध्यान जागे, ऊंचा आकाश तुम्हारा और ध्यान जागे, दिन का सूरज रात का चंद्र तुम्हारा और ध्यान जागे, पूरब की कालिका पश्चिम की मालिका तुम्हारा और ध्यान जागे, उत्तर की ह्यूला दक्षिण की ध्यूला तुम्हारा और ध्यान जागे, कि जह दिन का वक्त में हम तुमको पुकारते हैं रे, अरे राख के मनुष्यों तुम्हारा और ध्यान जागे। गण माजा बल मैं पति को राजा, कतुरों दगड़ी बल लड़ा लागी आजा।
सुनो रे गाँव वालों, सुनो सुनो। अरे माधो सिंह गढ़ जीत कर आया है। नाच होगा, गाना होगा, आ जाओ अपने अपने घरों से। माधो सिंह, एक सिंह, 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 माधो सिंह। जी रुक भी जाओ, नहीं तो थक जाओगे। थकान तो शरीर को होती है, प्राणों को नहीं। पर भैजी मन भी तो जवान होता है ना। जी तुम्हें जो कुछ कहना हो कहो, आज सब तुम्हें सुनेंगे। पहलवान तो बहुत हुए इस दुनिया में, लड़ाइयां भी उन्होंने बहुत लड़ी और जीती भी। 152 पहलवान तो हमारे इस गढ़देश में ही हैं, और इस वक्त माधो सिंह उनमें से तुम एक हो। माधो सिंह उनमें से एक जरूर है भैजी, मगर उनसे ज्यादा ताकतवर। आपको जो कहना है साफ साफ कहो। भैजी इस गांव के बुजुर्ग हैं, और बुजुर्ग हमारे लिए देवता समान होते हैं। इसलिए भैजी जो कुछ कहेंगे आज सभी लोग इन्हें सुनेंगे। कहो भैजी। दुनिया आपस में कितना ही लड़ ले माधो, लेकिन कोई भय प्रकृति से नहीं लड़ सकता। अगर तुम लड़ सको तो प्यास बुझेगी। प्यास से मर रहा राजा एक लोटे पानी के लिए अपना राज पाट सब कुछ दांव पे लगा सकता है। मगर इस सूखे मलेथा को तुम बाहरी आक्रांताओं से कितना ही बचा लो, एक दिन ये भूख और प्यास से खुद ही मर जाएगा माधो, खुद ही मर जाएगा। अरे विजय तो विजय है, जीत नाच तो होनी ही चाहिए ना। जीत नाच तो होनी चाहिए। क्या? अरे विजय तो विजय है, जीत नाच तो होनी चाहिए ना। हाँ हाँ हाँ, चलो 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 चलो। भड़ो माँ को भड़ भर, माधो सिंह, हाँ शेरों माँ को शेर भर, माधो सिंह, ओ वीरो माँ को वीर बल, माधो सिंह, ओ जानो माँ को जान बल, माधो सिंह, हाँ उजाला से मुठा कर, माधो सिंह, हाँ जफरी से बड़ा बल, माधो सिंह, ओ मेरो एक कुंतो बल, माधो सिंह, ओ खजूरों को राज बल, माधो सिंह, हाँ मेरी मारी आयो कल, माधो सिंह, हाँ गड़े जीती आयो कल, माधो सिंह, हो माधो सिंह, हाँ माधो सिंह, हाँ माधो सिंह, हाँ माधो सिंह, हाँ माधो सिंह। भाभी, ओ भाभी, भाभी, ओ भाभी, हो चुके गीतनाथ और युद्ध भी हो गया शांत। अब लग गई है भूख। युद्ध में तो न ठीक से खाना और न सोना, तलवार की धार पर आंख और हाथ पर गर्दन, कहीं चीख कहीं रुदन, कहीं रक्त और कहीं मर्दन।
पर अब कुछ दिन नहीं जाऊंगा राजा महपति के दरबार। बहुत हो गई जी हुजूरी और जय जय सरकार। अरे वीर हूँ, अपनी भी आन है, अपनी भी शान है। भाभी, ओ भाभी, अरे नाराज हो क्या? भाभी, अरे सचमुच नाराज हो क्या? सोचा आज तुम्हारे हाथ का खाऊंगा मैं, छप्पन भोग छोड़ आया महपति के मैं। सोचा आज तुम्हारे हाथ का खाऊंगा मैं, छप्पन भोग छोड़ आया महपति के मैं। तुम्हारे हाथ बनी रोटी और हरा सा, तुम्हारे हाथ बनी रोटी और हरा सा। खाना कहाँ है राजा जी के पास, खाना कहाँ है राजा जी के पास, खाना कहाँ है राजा जी के पास। तोरा वीर सुनी तेरी बात, मेरे हाथ बनी रोटी साग, छोड़ आया रे पगले। राजा के सपने भोग भाग, रोटी तो बन जाएगी देवरा, पर ना बन सकेगा साग। सरग सूखा धरती सूखी, कहाँ साग कहाँ रे खाद, कहाँ साग कहाँ रे खाद, कहाँ साग कहाँ रे खाद। भाभी तेरी माया, पीपल की छाया। भाभी तेरी माया, पीपल की छाया। दे मुझे दो रोटी, मैं खा लूंगा लूण के साथ, मैं खा लूंगा लूण के साथ, मैं खा लूंगा लूण के ही साथ। पानी नहीं आता है हमारे गाँव में। माधव, खूब होता पानी हाथ धुलाती, पानी होता साग उगाती, लीपती पाल तुझे बिठाने को। पर तेरी ये मनथा तो सूखी है रे, जहाँ की धरती तीसी प्यासी है। खा ले रूखा सुखाइया, सब्जी की नहीं गिरी। पुराना
चेतू, ओ चेतू, आया भैजी। जी भाई जी। भोला चेतू, टिहरी जाएंगे। राजा जी को मलेथा का दुख बताएंगे। कहेंगे मपति से इमदाद दो, प्यासा मलेथा है, पानी के लिए कुछ सुझाव दो। खेती धानी सूखी, मेरे मलेथा की घिंदुली भी भूखी। भैजी माधव भट्ट, बात तो ठीक है, पर भड़ के लिए राजा से इमदाद मांगना, इमदाद नहीं भीख है। ऐसा नहीं है चेतू, महपति का राज टिका है हम जैसे भड़ों पर। 56 भोग लगाता राजा हम भड़ों के दम पर। मलेथा रहे भूखा सूखा और राजा करे विलास। टूट रहा है राजा से जनता का विश्वास। मिथ्या सब अभिमान चेतू, झूठा सारा ज्ञान चेतू। खेती जब सूखी है, जनता जब भूखी है, तब कैसी भीख चेतू, और क्या अपमान चेतू। बात मेरी मान चेतू, पहले पानी खेती, रोटी नाज मकान चेतू। माधव भैजी, भड़ भैजी, सेनापति हो तुम, जो कहोगे हुक्म होगा, साथ मैं चलूंगा। पर ये अजब सा युद्ध है, जीत होगी या हार? चेतू, ये इमदाद है, ना हार जीत की बात। अब इस मलेथा को चाहिए राजा का साथ। राजा और जनता एक हो जाए, ये मलेथा हरा भरा हो जाए, फिर हर संभव होगा चेतू। क्यों ना हमारे प्राण ही जाए। अरे जीत हार की फिक्र क्या, लड़ रे भड़, बढ़ रे भड़। भैजी आप ठीक कहते हो, मदर होने को आई, हमें टीरी के लिए चल देना चाहिए। ठीक है चेतू।
जय हो। महाराज, पैक भर सेना नायक माधो सिंह आपसे विशेष भेंट करना चाहते हैं। भेज दो। जो आज्ञा महाराज। महाराज की जय हो। बैठो बैठ भर, आसन बैठ, कह अपनी बात। महाराज, मेरा मलेथा प्यासा है महाराज, हमें पानी के लिए कुछ सुझाव दीजिए। मलेथा में भी आपकी ही प्रजा है, पूरी प्रजा प्यास से मर रही है महाराज। धरती सूखी, गैया प्यासी, घुघुती तीसी। हमें पानी के लिए कुछ सुझाव दीजिए महाराज, हम बड़ी आस लेकर आपके पास आए हैं। ओहो, अब भड़ भी मांग जारी करने लगे सामंतों की तरह। खबरदार मंत्री, बना रहे संतरी। बड़े राज करता है, ऐस नहीं। मलेथा में भी तो राजा की ही प्रजा है। जब वो प्यासी है तो राज धर्म कहता है कि राजा को उनकी मदद करनी चाहिए। वो बस एक कूल भरी तो मांग रहे हैं। सुन माधो सिंह भट्ट, तेरा काम है लड़ाई, तू बस लड़ाई लड़। अरे प्रजा तो राजा की बकरी है माधव, राजा है सिंह। अरे प्रजा तो राजा की गाय है माधव, राजा है ग्वाला। तू मुझे मेरा राजधर्म ना समझा, एक राजा को उसका कर्म ना समझा। राजा मांग चारी भड़ के रकत में भी नहीं है। भड़ है ये, कोई दास नहीं कि बजाय मंत्री का हुक्म। ओहो, अरे वह क्या भड़ जो करे बिनती राज दरबार में। अरे वह क्या भड़ जो मांगे मदद राजा से खैरात में। खबरदार मंत्री, ये मत भूलो कि हजारों बार इस भड़ ने ही राजा को शत्रुओं से बचाया है। आज ये राज टिका है तो इस भड़ के दम पर। और आज जब हमें राजा से मदद चाहिए तो राजा का कर्तव्य बनता है कि वो जनता का साथ दे। अरे बहुत आए गए ऐसे भड़, और क्या कहा, तुम्हारी वजह से ये राज टिका है। अरे जाओ जाओ माधव, राजा के और भी है फरियादी। तुमने अपनी बात कहने पर घड़ी बिता दी। चलो मंत्री, चलिए महाराज। 5000 सेना से लड़ लूं मैं अकेला। 5000 सेना से लड़ लूं मैं अकेला। पर अपनी मलेथा के आंसुओं से कैसे लड़ूं। पर अपनी मलेथा के आंसुओं से कैसे लड़ूं। क्या जतन करूं मैं और कैसे लड़ूं। क्या जतन करूं मैं और कैसे लड़ूं। सोचा राजा फिक्र करेगा जनता की। सोचा राजा फिक्र करेगा जनता की। बात सुनेगा मेरी, सोचा कद्र करेगा इस भड़ की। बात सुनेगा मेरी, सोचा कद्र करेगा इस भड़ की। 5000 सेना से लड़ लूं मैं अकेला। पर अपनी मलेथा के आंसुओं से कैसे लड़ूं। पर अपनी मलेथा के आंसुओं से कैसे लड़ूं। पर अपनी मलेथा के आंसुओं से कैसे लड़ूं। भाई जी, मैं वचन देता हूं चैतु, आज से अपना मलेथा हरा भरा बना के दिखाऊंगा। और अब से यही युद्ध होगा मेरा। मैं राजा के किसी भी युद्ध में भाग नहीं लूंगा। चलो चैतु।
अरे गांव वालों देखो, माधो सिंह और चैतू राजा से इमदाद मांग के आए हैं। अब कोई प्यासा नहीं रहेगा। आओ आओ, घरों से निकलो, आओ आओ, जल्दी आओ। अरे वाह वाह वाह, बड़ी अच्छी खबर सुनाई है। आई गयो जमातो भर चैतू का दगाड़ा, आई गयो जमातो भर चैतू का दगाड़ा। घाम पानी छाया साई पूज गए विधारा, घाम पानी छाया साई पूज गए विधारा। मांगी बेर लाई गयो राजा से इमदादा, मांगी बेर लाई गयो राजा से इमदादा। राजा अब जनता की बुझा लो प्यासा, राजा अब जनता की बुझा लो प्यासा। वीर भाड़ मांग लायो पानी दूध आजा, वीर भाड़ मांग लायो पानी दूध आजा। होली हरी आलिया, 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 होली हरी आलिया। अरे चुप हो जाओ सभी। राजा ने कोई इमदाद नहीं दी, उल्टा माधव को अनाप शनाप कहकर बेइज्जत किया। मलेथा के लिए हमारे भरने राजा को कहने दिया, नहीं तो आज राजमहल में या तो राजा रहता या माधव सिंह। तो क्यों नहीं खत्म हुआ माधव सिंह? खत्म हो जाना चाहिए था इसे। ये जल्दबाजी का समय नहीं है। अगर हमारे लिए इमदाद नहीं मांग सकता तो इस भड़ का क्या करें हम? मलेथा प्यासा है, हमारी लड़ाई प्यास से है, राजा से नहीं। हमारी हर प्यास का जिम्मेदार वो राजा है, माधव सिंह नहीं। इसलिए हम सब टिहरी जाएंगे। हाँ हाँ, हम सब टिहरी जाएंगे। नहीं, राजा के दरबार में जाने का अब कोई प्रश्न ही नहीं उठता। मैं ही कोई तरकीब निकालूंगा और अपना मलेथा मैं खुद संभालूंगा। सुनो रे, आज से राजा को कोई कर नहीं देगा, गांव अपना आज ये प्रण लेगा। आज से राजा को कोई कर नहीं देगा। सही कहते हो। अरे जिस राजा को हमारी कोई परवाह नहीं, उसकी अय्यासी के लिए उसका राजकोष क्यों भरे? क्यों भाइयों? बिल्कुल नहीं देगा। अरे ओ चंद्रभागा नदी, क्या तुम अपना रास्ता नहीं बदल सकती? तुमने ही सरसाया है इस धरती पर गाद, और मेरे पुरखों पर भी तुमने ही अपनी सौगात बरसाई है। क्या तुम इस मलेथा को यूं ही बंजर रह जाने दोगी? बोलो चंद्रभागा, बोलो। मैं अपनी आखिरी सांस तक लड़ूंगा। मैं अपना खून चढ़ाकर मलेथा के खेतों तक पानी लाऊंगा। मैं उस पार उस नदी चंद्रभागा को मोड़कर इस पार ले आऊंगा। हाँ, मैं लाऊंगा पानी अपने इस सूखे मलेथा तक। हाँ माधव, हम तुम्हारे साथ हैं। हाँ, हम सब तुम्हारे साथ हैं। बस बंद करो ये मरने कटने की बातें। अरे इतना तो सोचो कि घर में छोटा बच्चा है, ये सब बातें वो सुनेगा तो उसके अंदर क्या चलेगा? तुम बन गए योद्धा, काट दिए हजारों के सर। और अब क्या, जब बात इस सूखे मलेथा की आई तो क्या कर पाए तुम, और क्या कर पाए तुम सब? बच्चे के मन में पहले ही तुमने मार काट की बातें डाल दी है, अब नदी पलटने की बात कर रहे हो। अगर आपको कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा? गजे का क्या होगा? गजे जिद कर रहा है कि वो भी पहाड़ खोदने जाएगा, राजा को मारने जाएगा। कुदाल गैठी पकड़कर जाने को तैयार हो रहा था। वो छोटा बच्चा है, उसे कुछ हो गया तो कोई कहीं नहीं जाएगा, कोई कहीं नहीं जाएगा। यहाँ कुछ नहीं होगा। तुम सब जाओ, अपने अपने घर जाओ, यहाँ कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं। जाओ सब लोग, जाओ। होगा, सब होगा। खून पसीने से, धड़कते इस सीने से, फड़कती इन बाहों की मछलियों से होगा। जब कोई पूछेगा कि भंडारी तेरा मलेथा कैसा है, तो मैं और हमारी संतानें बिना शर्म के कह सकेंगी कि ढल कदी गुल बल मेरो मलेथा, आलिंग की बाड़ी बल मेरो मलेथा, छोलिंग बिजौरा बल मेरो मलेथा, बैजू का बांधू का लड़का मेरो मलेथा, देखी भलियन से वो मेरो मलेथा, मेरो मलेथा, मेरो मलेथा, मेरो मलेथा, मेरो मलेथा, मेरो मलेथा, मेरो मलेथा। तुम दोगी पानी चंद्रभागा। मैं इस पहाड़ में सुरंग खोदकर
अपने इस मलेथा तक पानी ले आऊंगा। मैं इस पाषाण की छाती को फाड़ कर अपने इस सूखे मलेथा तक पानी ले आऊंगा। हाँ, मैं लाऊंगा पानी अपने इस सूखे मलेथा तक। अरे चलो चलो भाइयों, गेठी और बेलचे पकड़ लो, हम भी माधो सिंह के साथ चलेंगे। गजे घर पे नहीं है। लोग कह रहे कि कुदाल और गेठी पकड़कर पहाड़ खोदने गया है। वो छोटा बच्चा है, उसे कुछ हो गया तो उसे लेकर आओ, उसे अभी लेकर आओ। नहीं, उसे कुछ नहीं होगा। जाओ चैतू और गजे को लेकर आओ। उसे कुछ हो गया तो उसे कुछ नहीं होगा। छोटा बच्चा। बाकी सभी को बुला कर। बहन जी, बहन जी, बहन जी, क्या हुआ गजे सिंह? क्या हुआ गजे को? गजे सिंह पहाड़ से गिर गया। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। कहो कि ये झूठ है। एक वीर भड़ का बेटा ऐसे नहीं मर सकता। कहो कि ये झूठ है। नहीं बहन जी, ये सच है। गजे सिंह अब नहीं रहे। गजे, नहीं, गजे। इस वीर भड़ का बेटा ऐसे नहीं मर सकता। नहीं मर सकता ऐसे। हे प्रभु, ये कैसी विपदा! इस बालक ने क्या बिगाड़ा था तेरा? अभी तो इसे होना था फेंक, अभी तो इस पेड़ को होना था छायादार, अभी तो इसे होना था मायादार, अभी तो देना था इसे बुढ़ापे में सहारा। अब तू ही बता हे बद्री केदार, कौन हमारा? गजे नहीं रहा, गजे नहीं रहा। सुना आपने, हमारा बेटा गजे नहीं रहा। मैंने बार बार उसे समझाया, लेकिन वो नहीं माना, वो नहीं माना। बेटे का बलिदान देकर आप बन गए वीर योद्धा, लेकिन एक माँ के आंसू का क्या? उन्हें रोक पाओगे कभी? क्या ला पाओगे उसे वापस कभी? बोलो। इस मलेथा में भले ही अब पानी आ जाएगा, लेकिन मेरे बेटे की प्यास तो उससे ना बुझ सकेगी। इस मलेथा में भले ही अब हरियाली छा जाए, लेकिन मेरा गजे उसे नहीं देख सकेगा। मेरा गजे उसे नहीं देख सकेगा। एक वीर बेटे के बलिदान में ये विलाप कैसा? उठो और भीतर जाओ। गजे, गजे। चैतू, वीर गजय सिंह की राख उस दिन गंगा को चढ़ेगी जिस दिन इस सूखे मलेथा में पानी आएगा। पानी आएगा। सर्वभूतेषु प्रकृति रूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। कौन भड़ लड़ रहा है प्रकृति से, जिसकी चर्चा सुनी राजा महपति के दरबार, जिसने किया नदी चंद्रभागा का अपमान, जिसने खोदा नागाधिराज पहाड़। मैं भड़ माधो सिंह, मैंने खोदा पहाड़ और मैंने मांगा इस नदी चंद्रभागा से पानी अपने सूखे मलेथा के लिए। घोर अपशकुन, घोर अपमान। खो दिया पुत्र, अब खोएगा प्रिय मित्र। पर ना रुकेगी नदी, ना झुकेगा पहाड़।
बात मेरी मान, छोड़ दे अभिमान। ये अभिमान नहीं है, ये मेरा कर्तव्य है। ये रण है, भीषण रण, और इसमें कोई अपशगुन नहीं। ये बलिदान है मेरे बेटे का इस मलेथा के लिए, और इससे मेरे हौसले टूटे नहीं हैं, और भी मजबूत हो गए हैं। सुन माधव सिंह भाई, दिमाग से ले काम। महात्मा की वाणी में बसते हैं भगवान। हाँ, छोड़ दे मलेथा को उसके भाग पर। वीर के पास दिमाग नहीं, बल होता है। मरे मेरी बला से। 13 बरस लोग कूकर जीवे, 16 लोग जिए सियार, बरस 18 भर जीवे, आगे जीवन को धिक्कार। अलग निरंजन अक्का जोगी फटका काम। हाँ। सोच लो माधव, फिर कोई अनर्थ ना हो, मेहनत हमारी व्यर्थ ना हो, फिर ना प्राण जाए किसी के, फिर ना कोई माता जिसके, फिर ना पिता कोई सहे दुख, फिर ना आंख से बहे कोई दुख। सोच लो माधव सिंह, पंछी की उड़ान, मनुष्य की जुबान, बात कह देने के बाद छूट गया तीर, रह गया कमान। हलिया हल जोते रे, छम छम बोए धान, कैसे तेरा वचन बचे रे, कैसे बचे अभिमान, कैसे होए हरा मलेथा, कैसे उगेगा धान। न राजा की झूठी जुबान, न मंत्री की मीठी जुबान, न दास की गुलाम जुबान, ये भड़ की जुबान है, और गूल के निर्माण को न्यौछावर ये जान है। जिसको आना हो संग आए, जिसको जाना हो जाए। जीत गए तो जीत मनाना, हार गए तो हार मनाना। जी चलो सभी लोग, हम सब माधव सिंह के साथ जाएंगे। अरे बैठे क्या हो, उठो। अरे इस गांव के लिए माधव ने अपना बेटा खोया है, और तुम लोग उसे आज अकेला छोड़ दोगे। आज उसे हम सब की जरूरत है, और तुम लोग ऐसे ही हार मान जाओगे। नहीं चेतन, तुम ठीक कह रहे हो। माधव सिंह ने हमारी इतनी सहायता की है, और आज हम पीछे हट रहे हैं। चलो भाइयों, उठो, हम माधव सिंह के साथ हैं। हाँ, चलो सब जाएंगे माधव सिंह के साथ।
सुन रे माधा भाड़, सुन रे माधा भाड़, सुन रे माधा भाड़, सुन रे माधा भाड़। आ आ अरे देखो सुरन, अरे देखो गाँव वालों, सुरंग से पानी आने लगा। एक सिंह, माधो सिंह, एक सिंह, माधो सिंह, एक सिंह, माधो सिंह, गाँव वालों, एक सिंह, माधो सिंह, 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 एक सिंह। माधो सिंह। जाओ जैतू। मन की मरी जांदा, गजे सिना बस बोल जांदा, गजे सिना एक सिंह, गधे सिंह, एक सिंह, गधे सिंह, एक सिंह, गधे सिंह, एक सिंह, गधे सिंह। माधो, तुम्हारी नहर अटकी नहीं, क्योंकि तुमने किसी बैंक से नहीं, हौसलों से लिया था लोन। माधो, तुम नहर बना सके क्योंकि तब पड़ोस में नहीं था कोई राजमार्ग। माधो, तुम्हारी नहर उलझी नहीं, क्योंकि वन विभाग के जंगलों में फाइलों के दरख्त तब इतने घने नहीं थे। माधव, तुम्हारी नहर का हेड डाउन टेल अप नहीं था, क्योंकि कार्यदेश लघु सिंचाई के नाम नहीं था। माधव, तुम्हारी नहर बन पाई क्योंकि तुम्हारे दरबार में किसी दरबारी के आंखों में नहीं बसे थे क्रैशर के सपने। माधव, तुम्हारी नहर बनी क्योंकि सत्ता पक्षों में नहीं बटी थी तब।